नमस्कार, डीडी उत्तराखंड में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं शशांक भट्ट। आज हेलो डॉक्टर कार्यक्रम में हम विशेष जानकारियों के साथ आपके साथ उपस्थित हुए हैं और आपको आज हम बताने जा रहे हैं विशेष जानकारियां जो स्मॉग के दौरान आप लोग बरतें, यानी कि धुंध के दौरान जिस तरीके से दिल्ली एनसीआर सहित पूरे देश भर में लोग परेशान हुए हैं और दीपावली के बाद प्रदूषण का जो स्तर है वो बेहद तेज़ी से कई शहरों में बढ़ा, जिसके बाद अब लोग कहीं ना कहीं परेशान भी हैं। आखिर उनको करना क्या चाहिए, ये जानकारियाँ आज इस कार्यक्रम में हम आप तक पहुँचाएंगे कि कैसे आप विशेष सावधानियाँ बरत के अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। और ये तमाम जानकारियाँ देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर जगदीश रावत जी, जो कि वरिष्ठ छाती रोग विशेषज्ञ हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में आपका। नमस्कार। सर, जिस तरीके से स्मॉग बढ़ा है और दीपावली के बाद ज़्यादा असर देखने को मिला है, तो विशेष सावधानियाँ लोग कैसे बरतें, पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा आपसे। देखिए, सांस रोग के बारे में जैसे जिनको खासकर तो दमा है, ठीक है, दमा वाले रोग या जिनको श्वास की दिक्कत ऑलरेडी है, पहले से चल रही है, ये वो बच्चे हों, बूढ़े हों या जवान हों जी, उनमें पर्टिकुलरली जिनकी एज 60 से ऊपर है और बच्चों में जिनकी एज 10 साल से नीचे है, इन वाले पेशेंट में जो सांस की दिक्कत बढ़ जाने के और खासकर ये पोस्ट दिवाली की बहुत ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। और इसमें जो पार्टिकुलेट मैटर हम कहते हैं, जो AQI जो होता है, एयर क्वालिटी जो इंडेक्स है हमारा, वो आसपास 50 से नीचे रहना चाहिए। बट इसके बाद दिवाली के बाद जो है सर्टेन जो है कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड की जो मात्रा है एयर में वो बढ़ गई, जिसके कारण जो AQI है, जो हमारा PM 2.5 हो, मोर देन 50 के, हमारे यहाँ तो 250-300 के आसपास है, पर दिल्ली NCR में आसपास 700-800 के ऊपर बताते हैं। तो इतने लेवल पे तो ये कहते हैं कि आपको बाहर निकलना नहीं चाहिए, जो क्लियर कट हुए हैं गाइडलाइंस जिसको कहते हैं हम। तो इसमें आपको बट तो पॉसिबल है नहीं कि सारे के सारे हम जो हैं अंदर ही रहें, ठीक है, बाहर भी निकलना है। तो डेफिनेटली कुछ सावधानियां हैं जो हमको बरतनी है। जो पेशेंट में दमा की दिक्कत है या सांस रोग की दिक्कत है, उनको तो डेफिनेटली नहीं निकलना चाहिए। बट अगर AQI या PM 2.5 हमारा 700-800 से पार कर जाता है, तो डेफिनेटली इस कंडीशन में हमको मास्क लगा के जो बाहर निकल सकते हैं, या दिन के टाइम पे ना निकलें, या मॉर्निंग टाइम पे जो हम जॉगिंग वगैरह करते हैं वो थोड़ा अपना पोस्टपोन कर दें जी, कि यानी कि 5, 6, 7 बजे निकल के अपना 8, 9, 10, 7, 8 या 8, 9 बजे जब सूरज निकल जाता है, ठीक है। तो इवनिंग वॉक और मॉर्निंग वॉक, क्या इसको स्किप करना चाहिए इन दिनों में क्या? डेफिनेटली सांस रोग के लिए तो मेरा जो सांस रोग के मरीज हैं उनके लिए तो विशेष वो है, खासकर जो 60 साल से ऊपर हैं, वो मॉर्निंग आवर्स में या लेट नाइट बिल्कुल वॉक ना करें जी, मतलब इससे गुरेज करें। मतलब थोड़ा सा आपको ये तो थोड़ा सा लेट जाएं, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो अंदर ही रहें, ठीक है। बच्चों के लिए विशेष सावधानियाँ क्या बरती जाएं, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूँ कहें कि इस आसान टारगेट वही है। बिल्कुल, क्योंकि बच्चों में इस मौसम में एक तो जो आपका जो प्रदूषण लेवल हो बहुत ज़्यादा है, दूसरा वायरल इन्फेक्शन का बहुत चांसेस बढ़ जाता है इसमें, कि सिंपली जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस होती हैं, वायरल इन्फेक्शंस, वो चीज़ें बढ़ जाती हैं। अगर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस बढ़ जाएंगे और ऑलरेडी अस्थमा या दमा का कोई बच्चा है, ठीक है, तो उनको प्रेसिपिटेशन यानी कि बहुत ज़्यादा सीवियर सांस की दिक्कत हो सकती है। तो ऐसे बच्चों को ये तो नहीं कह सकते, अगर स्कूल जाने वाला बच्चा है तो ये नहीं कह सकते कि स्कूल नहीं जाना है, स्कूल भी जाना ही है, ठीक है। बट अगर कुछ लक्षण उनको लग रहे हैं कि इन्फेक्शन के, तो ज़्यादा बेटर है कि 4 से 5 दिन अपना स्किप कर सकते हैं, घर पे ही अपना इलाज करें जी। बुज़ुर्गों के लिए भी कहीं ना कहीं अहम है, और ये समय तो खासकर कहा जाता है कि बुज़ुर्ग अगर सर्दियों के वक्त अपना ख्याल रखें तो ज़्यादा बेहतर है। तो बिल्कुल, खासकर अगर 60 साल से ऊपर है तो गाइडलाइन से कहते हैं कि देखो, हर साल इनको एक टीका लगता है, इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन, ठीक है, कि हर साल अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में जो सांस के जो इन्फेक्शन जो मोस्ट कॉमनली 50% जो है तुम्हारा वायरल ओरिजिन का होता है। अगर वायरल ओरिजिन का पहले से अगर टीका लगा हुआ है तो इससे जो प्रिवेंशन कहते हैं कि इससे जो है बचा जा सकता है, ठीक है। तो ये तो नहीं कह सकते, प्रदूषण तो देखो सारा का सारा सिस्टम से ओरिजिन है, तो ऐसा नहीं कि एक सिस्टम को हम कह दें, कि डेफिनेटली फैक्ट्रीज भी हैं, ठीक है। इसमें तुम्हारा इस समय जो पोस्ट दिवाली है, इस समय प्रदूषण स्तर हर यही नहीं, सब जगह सारे हिंदुस्तान में ही बढ़ जाता है, ठीक है। बट अगर ऐसी कंडीशन में तुमने कुछ प्रिवेंशन के पहले से ही कुछ स्टेप ले चुके हैं, कि सपोज करो आपने पहले से वैक्सीनेट हो चुके हो, ठीक है, तो वायरल इन्फेक्शन जो प्रेसिपिटेट करेगा सांस की दिक्कत को, वो तुम्हारा कुछ कम हो जाता है।
और दूसरा एक तो प्रिवेंशन हो गया, वैक्सीनेशन हो गया, दूसरा बाहर निकले तो मास्क ज़रूर लगाएं, तीसरा अगर बहुत ज़्यादा सांस की दिक्कत है तो कोशिश ये करें कि इस दौरान सुबह के टाइम पे अंदर ही रहें, बहुत ज़्यादा वॉक न करें, क्योंकि मॉर्निंग टाइम पर वॉक करते जो ठंडी हवा है वो हमारे एयरवेज को और इरिटेट करती हैं और फिर और प्रेसिपिटेट होने के चांसेस होते हैं सांस या दमा रोगियों को। शुरुआती लक्षण कैसे पता किए जाएं, वो क्या कुछ होते हैं शरीर के भीतर, वो मैं चाहूँगा बताएं हमारे दर्शकों। बिल्कुल, दो चीज़ें हैं, एक तो ये है कि आपको पहले से सांस की दिक्कत है, दूसरा वो है जो हेल्दी पर्सन है उसको कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है, बट इस प्रदूषण के कारण उसको जो है सांस की दिक्कत हुई। तो यूजुअली प्रदूषण, अगर हेल्दी पर्सन के लिए कि हमको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, पहले से कोई सांस का कोई मर्ज़ नहीं है, तो उस कंडीशन में हमारी जो सांस की नली है उसको इरिटेट कर सकती है, उसमें सूजन आ सकती है, ठीक है, और हमारी आँखों में है, आँखों को इरिटेट कर सकती है, आँखें लाल हो सकती हैं, ठीक है, और बाकी कभी कभी जो है तुम्हारे स्किन इन्फ्लेमेशन है, स्किन को इरिटेट करने वाली चीज़ें हो सकती हैं कि आपको खुजली हो या लालपन हो। तो ये 3-4 चीज़ें हैं जो इसके लक्षण हैं। वो हेल्दी पर्सन में कि पहले से कोई दिक्कत नहीं थी, बट इनको ये दिक्कत हो सकती है, शुरुआती लक्षण है कुल मिला हो सकती है। दूसरा एक ये स्वस्थ रोग, एक दूसरा वो है जिसको ऑलरेडी दमा रोगी है, ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है या और चीज़ें, इनको सांस की दिक्कत ऑलरेडी है। तो ऐसे पेशेंट में जो ऑलरेडी जो सांस की दिक्कत है उनको वो बढ़ जाती है, खांसी बढ़ जाती है, बलगम वाइट से पीला होने लग जाएगा, ठीक है, और कभी कभी जो ग्रीन भी होने लगता है और साथ साथ में बुखार भी आने लग जाए। तो ये लक्षण है कि आपको सांस के साथ साथ आपको इन्फेक्शन भी साथ में हो रहा है, या ये वाली चीज़ें बढ़ जाए तो ये पोल्यूशन के कारण भी बढ़ सकती हैं। तो अगर ये दिक्कत आ रही है जो ऑलरेडी सांस के मरीज हैं तो उनको तुरंत डॉक्टरी सलाह ले लेनी चाहिए। हाल ही में अभी हम स्मोक पे चर्चा कर रहे हैं, पर अगर देखें तो रूटीन लाइफ में भी प्रदूषण से रोज़ हम 2-4 हो रहे हैं। इस दौरान क्या कुछ हम लोग कमियां हम में रह जाती हैं? हम लोग चाहते तो हैं हम तमाम चीज़ों की तरफ हम स्वस्थ रहें, पर उन सब चीज़ों को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। आपको क्या लगता है कि वो कौन सी विशेष बातें हैं जिसका हर रोज़ ध्यान रखना चाहिए? देखो, पोल्यूशन को कंट्रीब्यूट करने में किसी एक चीज़ का हाथ नहीं है कि मल्टीपल सिस्टम से जो है पोल्यूशन हो रहा है, ठीक है। एक जो फैक्ट्रीज़ भी हैं उनका भी बहुत बड़ा योगदान है, कंस्ट्रक्शन है उनका भी बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है। थर्ड चीज़ जो इस समय जो दिक्कत आती है वो बेसिकली एयर की आती है। एयर स्टिग्नेंट है, एयर बहुत ज़्यादा चलती नहीं है इस मौसम में, ये वाला जो अक्टूबर नवंबर दिसंबर वाला होता है। अदरवाइज़ तो ये है कि ये वाली चीज़ें जो हैं अदर जो मंथ हैं उसमें नहीं होती, क्योंकि उस समय एयर फ्लो होता रहता है, एयर फ्लो होता रहता है, जो आपको जो पर आवर जो एक्सचेंज है उस एरिया का वो होता रहता है, इसलिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती उस टाइम पर इस टाइम पे बहुत सारी चीज़ें कंट्रीब्यूट करती हैं, और साथ साथ में दिवाली का मौसम भी आ जाता है। तो इसके कारण से तो कॉमन चीज़ यही है कि हमको इस मौसम में जो फैक्ट्रीज़ हैं, ये तो खैर गवर्नमेंट का वो है कि आपको जो है जो फैक्ट्रीज़ हैं उसका जो धुआं है, ठीक है, वो डेफिनेटली नहीं जाना चाहिए। दूसरा पराली का है इस समय कि वो भी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो वो भी ना जलाएं, ठीक है। थर्ड चीज़ जो हो जाती है वो हमारे जो पटाखे हैं, तो जो दिवाली के मौसम में ज़्यादा बेटर है कि हम पटाखों से गुरेज करें, ठीक है। ये कुछ अपने हाथ में है जो हम अपने आप जो है कम कर सकते हैं। बिल्कुल। और गर्भवती महिलाओं को किस तरीके की सावधानियां बरतनी चाहिए, वो भी इस मौसम में? बिल्कुल, अगर ऑलरेडी दो चीज़ें हैं, अगेन यहाँ पे भी दो चीज़ें सामने आती हैं कि एक तो वो गर्भवती महिलाएं हैं जिनको सांस की दिक्कत पहले से बिल्कुल नहीं है, दूसरी गर्भवती महिलाएं वो आती हैं जिनको ऑलरेडी पहले से भी सांस की दिक्कत है। जो सबसे ज़्यादा जो खतरनाक इस समय है, जो ऑलरेडी जिनको सांस की दिक्कत है, दमा है ऑलरेडी चल रहा है बट प्रेग्नेंट है, ठीक है, उनको खास कर देखभाल करने की ज़रूरत है अपने सांस से रिलेटेड। खास कर वो कि जब बाहर निकलती हैं तो डेफिनेटली मॉर्निंग टाइम पे ना निकलें, वही चीज़ें सेम हैं, ठीक है। अपना जो है अपना मास्क लगा के निकलें, ठीक है। तीसरा, अगर ऑलरेडी प्रेग्नेंट हैं और इस मौसम में जो दवाइयाँ हैं वो दवाइयाँ बहुत नियमित रूप से लेती रहें, कि दवाइयाँ बिल्कुल ना स्किप करें। खासकर अगर इन्हेलर किसी ने एडवाइस कर रखें दमा वाले रोगियों को तो कंटिन्यू अपने इन्हेलर सुबह शाम चलने दें। इन केस अगर सांस की दिक्कत बढ़ती है तो तुरंत अपनी जो डॉक्टरी सलाह है या जिन डॉक्टर साहब का इलाज चल रहा है या नज़दीकी जो अस्पताल है वहाँ से तुरंत जो है डॉक्टरी सलाह लें, ताकि कहीं दवाई को बढ़ाने की ज़रूरत तो नहीं है।
एक सवाल ये भी है, जो लोग रूटीन लाइफ में जिनकी मजबूरी है कि उन्हें दफ्तर जाना है और वो छुट्टी भी नहीं ले सकते, ज़्यादा दिन तक घर में भी नहीं बैठ सकते, उनको रूटीन लाइफ में किस तरीके के चेंजेस करने चाहिए जब स्मॉग रहता है? बहुत ज़्यादा देखो रूटीन लाइफ में डिपेंड करता है कि आपका जो आसपास का पीएम लेवल कितना है। 2.5 जो पीएम लेवल है, पीएम लेवल 2.5 है, ठीक है, अफोर्डेबल है, लेस देन 100 है, जैसे यहाँ का 250 तक चला गया, बट अब धीरे धीरे कम हो रहा है। अगर लेस देन 200 हो जाता है, 100 हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा देखो चेंज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, क्योंकि काम पे भी जाना ही जाना है, तो ऐसा है नहीं कि तुम काम से स्किप कर सकते हो, ठीक है। हाँ, उनके लिए ज़रूरी सावधानी बरतनी चाहिए जो दमा के रोगी हैं। जो दमा के रोगी हैं उनको डेफिनेटली 2-3 जो प्रिकॉशंस हैं, एक मैंने वही कहा कि इस मौसम में जो इन्फ्लुएंजा की जो वैक्सीनेशन लगती है वायरल इन्फेक्शन की, वो आप ज़रूर लगाएं, ठीक है। मॉर्निंग टाइम पे थोड़ा स्किप कर सकते हैं अपना वो जो रूटीन है, क्योंकि एकदम से ठंडी हवा या इसमें जो स्मॉग ऑलरेडी है उसको अगर मॉर्निंग टाइम पे लेंगे तो इरिटेशन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं सांस की नली में, और उसको जो दमा ऑलरेडी है तुमको, वो प्रेसिपिटेशन के चांसेस ऑलरेडी बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो 2-3 चीज़ें हैं कि वैक्सीनेशन हो गया, सुबह मौसम थोड़ा सा आप डिले कर सकते हो अपनी एक्सरसाइज रूटीन जो एक्सरसाइज है, और तीसरा जो है अपना जब भी बाहर निकलें तो मास्क लगा के निकल सकते हैं। और जिस तरीके से स्मॉग को अगर देखें तो लगातार कई शहरों में बढ़ा है, दिल्ली एनसीआर की बात करें, कई लोगों ने वहाँ से एक समस्या ज़रूर उठाई कि सोशल मीडिया के माध्यम से भी ये कहीं ना कहीं लोगों तक पहुंची ये बातें कि उनको सांस लेने में दिक्कतें हो रही हैं। क्या ऐसा संभव है कि बहुत ज़्यादा लोग इस तरीके से इफ़ेक्ट हो जाते हैं, और फिर उनको क्या कदम उठाने चाहिए? या डेफिनेटली देखो, अगर दिल्ली एनसीआर में जो लास्ट 2-3 दिन की रिपोर्ट्स है, वो वहाँ का जो PM 2.5 लेवल्स है या AQI है, वो तुम्हारा आसपास 700, 800, 900 टच करता है मॉर्निंग आवर्स में, ठीक है। तो ये डेफिनेटली उनको सांस की दिक्कत हुई, क्योंकि ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, ठीक है, और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, इनकी मात्रा बढ़ जाती है। वो डेफिनेटली तुम्हारे शरीर में जा रही है गंदी गैसें। अगर वो जा रही हैं तो कहीं ना कहीं वो अपना इफेक्ट भी करती है, इरिटेट कर रही हैं आपकी सांस की नली को, ठीक है। तो इससे इफेक्ट तो होना है, बट कहते ये हैं कि इतने PM लेवल पे आपको घर बैठना है जो गाइडलाइंस है, बट ये पॉसिबल नहीं है हर किसी के लिए, क्योंकि काम तो करना है। फिर एक ही तरीका है कि हमको जो है मास्क लगा के जाएं, ठीक है। मॉर्निंग टाइम पे आपको थोड़ा सा स्किप करें अपना जॉब, ठीक है, थोड़ा सा लेट हो सकता है, या जब थोड़ा बहुत जो है लेट ही कर सकते हैं, और तो बहुत ज़्यादा ये ऐसे नहीं कर सकते कि आप घर बैठ सकते हो 2 या 4 दिन, ठीक है। जी बिल्कुल। जिसको अगर कोई दमा रोगी है और उसको पता नहीं है कि उसको दमा है और शुरुआती लक्षण उसके भीतर आ रहे हैं और स्मॉग का दौरान भी है, तो वो कैसे अंतर समझे कि वो दमा से पीड़ित है या फिर उसको स्मॉग के तरीके से? बिल्कुल, देखो 2-3 लक्षण हैं। अगर उनको थोड़ा चेस्ट टाइटनेस लगने लगे, ठीक है, कि बहुत ज़्यादा जो है पेशेंट जकड़न महसूस जिसको हम कहते हैं कि जकड़न महसूस, उनको खांसी की दिक्कत बहुत ज़्यादा हो जाए, ठीक है, सांस में ऐसा लगे कि घुटन सी होने लग रही है, तो ज़्यादा बेटर है कि अपने नज़दीकी डॉक्टरी सलाह ले लें। कि ऐसा तो नहीं कि अंडरलाइंग उनको पहले से ही सांस की दिक्कत हो, जो बहुत दिक्कत न कर रही हो उनको, और उन्होंने जो है उसको नेगलेक्ट कर दिया। बट इस समय जब फॉग है और इस समय जब वायु प्रदूषण जो है बहुत ज़्यादा है, तो हो सकता है इस समय इनकी ये दिक्कत प्रेसिपिटेट हो जाए, जिसको हम एक्सरसर्वेशन कहते हैं। ये कहते हैं माइल्ड इंटरमिटेंट टाइप की डिजीज़ है, बट ऐसे टाइम पे उनके लक्षण जो हैं ज़्यादा हो सकते हैं, तो अपनी डॉक्टरी सलाह ज़रूर लें। हो सकता है कि उनको कुछ जांचों की ज़रूरत पड़े। जो साइनस से पीड़ित लोग हैं उनको खासा दिक्कत होती है सांस लेने में, उनको क्या कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए? या डेफिनेटली साइनस में होता क्या, जो ऑलरेडी जो रोगी हैं जिनको स्नीजिंग, राइनोरिया, छींके, नाक आना, नाक बहना, जब नाक बंद हो जाना इस पर्टिकुलर मौसम में अगर होता है, तो डेफिनेटली ये है कि उनको एक तो जो गर्म पानी का सेवन करें, ठंडे पानी के सेवन से बचें, ठीक है, और गरारे कर सकते हैं, ठीक है, और अपनी डॉक्टरी सलाह जो दवाइयाँ चल रही हैं ऑलरेडी जो साइनस की, वो अपना रेगुलर चलने दें। जी, आपने शुरुआती लक्षण बताए थे जलन होना, और अमूमन आँखों में जलन कई लोगों ने महसूस की है, उनको क्या कुछ करना चाहिए? देखो बार बार जो है आप उसमें यह है कि इरिटेशन तो हो रही है लक्षण, बट इरिटेशन के बाद कहीं ऐसा तो नहीं कि इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है, उस चीज़ से बचना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा जो है पानी आ रहा है या वाइट ना हो के पानी तुम्हारा येलोइस हो गया, ठीक है, या रेडिश हो गया, बहुत ज़्यादा रेड हो रही है, तो उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं आँख में। तो उसमें बहुत जल्दी आपको जो है फिर डॉक्टरी सलाह किसी ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट से ज़रूर चेकअप कराएं। कई लोग आई लेंसेज यूज़ करते हैं, क्या उनको बचना चाहिए इस दौरान?
बिल्कुल डेफिनेटली जिनको आई लेंसेज वाले हैं, जो खासकर जो कॉन्टैक्ट लेंसेज वगैरह पहनते हैं, और डेफिनेटली थोड़ा सा प्रदूषण का उस पर तो असर पड़ता है। ठीक है, तो बचना मैं यही कहूँगा कि अगेन प्रिकॉशंस तो सेम है कि अगर फॉग या AQI बहुत ख़राब हो जाता है आपका वातावरण, तो डेफिनेटली जो है आपको मॉर्निंग आवर्स में एक्सरसाइज वगैरह से बचना चाहिए। अगर देखें तो वृद्ध जो लोग हैं जिनका हम बार बार जिक्र भी कर रहे थे, और बहुत महत्वपूर्ण और चुनौतीपूर्ण समय हो जाता है उनके लिए, और स्मॉग होना तो और भी ज़्यादा घातक हो जाता है, क्या उनको इन शहरों से थोड़ा सा गुरेज करना चाहिए इस दौरान, या फिर पहाड़ी इलाकों में जाए? डेफिनेटली अगर ये मान के चलो कि अगर हमको पता है कि इस दौरान जो दिल्ली NCR का जो मौसम है वो बहुत अच्छा नहीं रहता है, AQI लेवल बहुत ख़राब हो जाता है, आसपास जो PM 2.5 है मोर देन 500 हो जाता है, तो अगर पॉसिबल हो तो ऐसी जगह जा सकते हैं जहाँ पे एयर पोल्यूशन लेवल कम से कम बहुत कम रहे। आप हालांकि देहरादून भी बहुत ऐसा नहीं कि अनटचेबल है, इससे आसपास 300-400 तो यहाँ भी पहुँच जाता है। ठीक है, और थोड़ा सा अगर और ऊपर जा पाएँ तो वो और बेटर है। तो डेफिनेटली उस जगह जाने की ज़रूर सोचें जिस जगह इस समय जो PM 2.5 लेस देन 200 रहे। गले में खराश की भी कई लोगों ने समस्या उत्पन्न करी, और आपने भी कहा कि प्रथम उसमें कारक भी यही है कि गले में खराश होगी, आंखों में जलन होगी। तो गले में खराश के लिए क्या कुछ उपाय करें, क्योंकि लोग अमूमन गुनगुना पानी ज़रूर पी लेते हैं इस दौरान, पर दिक्कतें बरकरार रहती हैं। इरिटेशन तो डेफिनेटली जो फर्स्ट सिम्टम है वो इरिटेशन ही है। आई इरिटेशन करेगा, हमारी एयरवेज को इरिटेशन करेगा, जिससे थोड़ा सूजन आने की चांसेस रहते हैं, जिसके कारण ही आदमी जो जकड़न महसूस करता है। इसको बचने के यही तरीके हैं कि आपको डेफिनेटली कि थोड़ा सा अगर गर्म पानी, गुनगुना पानी, थोड़ा जो अगर सूजन आ रही है तो नमक के गरारे कर सकते हो, ताकि जो हल्का जो इन्फ्लेमेशन है वो कम रहे। बट अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, इन्फ्लेमेशन इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करता कि उसके बाद जो सेकेंडरी इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल हो या वायरल हो जी, तो वो ज़्यादा परेशान करता है। अगर आपको ऐसा लगे कि इसके बाद बलगम आ रहा है और बलगम खासकर अपना कलर चेंज कर रहा है, येलोइश कलर हो रहा है, ग्रीनिश कलर हो रहा है, तो डेफिनेटली उसके बाद आपको फिर एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत है। और बेटर तो ये रहेगा अपने नज़दीकी अस्पताल में दिखाएं या किसी चेस्ट फिजिशियन को दिखाएं। तो मतलब यूँ कह सकते हैं कि लोगों को दोनों चीज़ों से बचना है, एक तो स्मॉग से और दूसरा वायरल से। बिल्कुल, ये वाला मौसम बिल्कुल वायरल के लिए तो मैं यही कहूँगा कि अगर आप 60 ईयर्स से ऊपर हो तो डेफिनेटली अपना इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन चेक कराएं कि इन्फ्लुएंजा वैक्सीनेशन आपने लिया नहीं लिया। अगर नहीं लिया तो ज़रूर, साल में एक बार लगता है इसका टीका, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में, ठीक है, या जनवरी में, जो स्ट्रेन चेंज होता है, बेसिकली हर साल नया स्ट्रेन आता है, तो आपको अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ज़रूर वैक्सीनेट करना चाहिए। खासकर जो 5 साल से नीचे के बच्चे हैं और 60 साल से जो ऊपर के बूढ़े लोग हैं, और ख़ासकर जिनको सांस की दिक्कत है, उन वाले में जो दिल की दिक्कत, सांस की दिक्कत, ठीक है, उन वालों को ये वाला मौसम में ज़रूर वैक्सीनेट कर लेना चाहिए। क्या भोजन में कुछ तब्दीली करनी चाहिए इस मौसम के दौरान, ऐसा कुछ? डेफिनेटली देखो, जो फ्रिज से रिलेटेड चीज़ें हैं या आपकी जो एयर कंडीशनिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो तो बिल्कुल अवॉइड करनी चाहिए। ठीक है, कुछ चीज़ें ये कहते हैं कि जो गर्म चीज़ें हैं या ठंडी चीज़ें, बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल है कि कौन सी गर्म चीज़ें हैं, कौन सी ठंडी चीज़ें हैं, पर डेफिनेटली उस चीज़ से बचना चाहिए जो चीज़ आपको इरिटेट करे, आपके सांस की नली को, उस चीज़ से ज़रूर बचना चाहिए। खासकर ठंडा पानी हो, फ्रिज से रिलेटेड पानी हो। स्मोकिंग कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको बचना चाहिए स्मोकिंग से रिलेटेड हैबिट से। और नवजात बच्चों के लिए जो सबसे अहम हो जाता है ये फेज़, तो उनको उनकी केयर कैसे करें माताएँ? डेफिनेटली जो नवजात शिशु हैं, खासकर जो 5 साल से नीचे के, उनको भी रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस होने के बहुत चांसेस रहते हैं, खासकर इस वाले मौसम में। और जी, तब जब एयर पोल्यूशन की जो क्वालिटी आपकी बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है, जो एयर क्वालिटी है, तो उसमें यही कहेंगे कि डेफिनेटली कि आप बच्चों को जो है गर्म जो कपड़े हैं, अच्छे ऊनी कपड़े पहना के रखें, ठीक है, और थोड़ा सा ठंड से बच के अच्छे से जो है जो गर्म करवा सकते हो जो कमरा है, ठीक है, जो आपका अगर हीटर है तो हीटर या मतलब हीट करके रखें कमरे को, ठीक है। और दूसरा डेफिनेटली ठंडी चीज़ों से बचना चाहिए, फ्रिज से रिलेटेड चीज़ें। या नवजात बच्चे के भीतर कैसे पता चलेगा कि वो इस तरीके की बीमारी से पीड़ित है, इसमें कोई लक्षण ऐसा? देखो, ऑलरेडी अगर किसी को दमे वाली दिक्कत है तो डेफिनेटली वो पहले से ही दवाई ले रहा होगा। अगर सांस की नली में उसको बार बार छींके आना, नाक बहना, नाक बंद होना, या बार बार रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन होना, ठीक है, या ऑलरेडी दमा किसी ने घोषित कर रखा है, ठीक है, तो इन बच्चों को इस मौसम में
खास जो है आपको अगर किसी को कंटिन्यू दवाई चल रही है तो बिल्कुल दवाई स्किप ना करें, दवाई आप अपनी रेगुलर चलने दें। दूसरा, इस मौसम में ठंडे पानी का बिल्कुल जो है अपना गुरेज करें, ठीक है। थोड़ा बहुत अगर गरारे कर सकते हो, अगर ऐसा बच्चा है थोड़ा सा बड़ा सा बच्चा है, ठीक है, तो गरारे वगैरह करवा सकते हो। गर्म कपड़े पहन के रखें जिससे ठंड से 1 साल से कम उम्र के बच्चों के भीतर ये लक्षण अगर समझने हों, वो बहुत बड़ी चुनौती बन जाता है कि कैसे देखें। तो वो माताओं के लिए आप क्या विशेष बात कहना चाहेंगे? देखो, डेफिनेटली ज़्यादा बेटर तो यही है कि आप अपने जो नियरेस्ट जो पीडियाट्रिशियन है, ये तो नहीं कहूँगा कि अगर ऑलरेडी दिक्कत है और जिनको दिक्कत नहीं है वो कैसे समझें? हाँ, तो उसमें वही है कि आपको गर्म कपड़े पहन के रखें, ठीक है। और बार बार अगर छींके, नाक आना, नाक बहना या आवाज़ आना, साई साई की आवाज़ आना, या छाती की से कहते हैं कि आवाज़ आ रही है, तो डेफिनेटली ऐसे बच्चों को तुरंत अपने नियरेस्ट जो पीडियाट्रिशियन है उनको ज़रूर दिखाएं। और माताएं जो अपने बच्चों को दूध का सेवन करा रही हैं और उनको इस तरीके की दिक्कत है, तो क्या इस दौरान वो दूध का सेवन कराएं बच्चों को? या डेफिनेटली अगर देखो बच्चा छोटा है तो ये तो नहीं कहेंगे कि दूध का सेवन नहीं कराना है, बट अगर इन्फेक्शन कंफर्म है कि हाँ कोई वायरल इन्फेक्शन है जो बच्चों में हो सकता है, तो उस दौरान कुछ टाइम के लिए उसको स्किप कर सकते हैं। बच्चों के भीतर स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएं हैं वो बेहद तेज़ी से फैली हैं और बहुत ज़्यादा स्तर भी रहा है, और आपके पास भी कई पेशेंट्स आते होंगे। तो इसके पीछे मुख्य वजह आप क्या मानते हैं? प्रदूषण भी है या फिर हमारी जीवन शैली में जो बदलाव हमने किए हैं, क्या वो भी कारण है? जब डेफिनेटली देखो, लाइफस्टाइल जो चेंजेस हमारी व्यवस्था ने एक्सेप्ट किए हैं, ठीक है, या लिए हैं, उसका डेफिनेटली कुछ ना कुछ कारक तो रहता है, क्योंकि उससे जो है बच्चों में भी जो प्री मेच्योर जो है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो गई, ठीक है, या कोई मदर स्मोक कर रही है या वो स्मोक कर रहे हैं, तो डेफिनेटली उसका असर आपके बच्चों में भी पड़ता है, जिसमें सांस रोग के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, या डिफरेंट और डिजीज़ के भी वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। या जो तुम्हारी मदर्स डेफिनेटली अगर ओबीज है, फैटी है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं से जो है उसके बच्चों में भी इसका इफ़ेक्ट पड़ता है, जो जिसको ये कहते हैं कि कुछ चीज़ें जो है जेनेटिक आती हैं, आगे जाती हैं, तो डेफिनेटली बच्चों में भी उसका असर पड़ता है। और ख़ासकर जो हमें कहते हैं कि जो जितनी भी हमने जो इन्वायरमेंट से जो एक्सेप्ट करी हैं कुछ चीज़ें, जो अपना लाइफस्टाइल जो है चेंज किया है, खाने से लेके, एक्सरसाइज से लेके, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें, या वातावरण से लेके, इन्वायरमेंट से लेके कि डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, हम डेफिनेटली उतना फॉरेस्ट को काट रहे हैं और लगा नहीं रहे हैं, तो पोल्यूशंस को बढ़ाने में इनका भी बहुत बड़ा हाथ है। बिल्कुल। और अगर बात पहाड़ों की करें तो यहाँ पर जीवन शैली में लकड़ियों का प्रयोग चूल्हे में बहुत किया जाता है, पर भारत सरकार के द्वारा उज्ज्वला योजना के तहत कई लोगों को गैस सिलेंडर दिए गए हैं और अमूमन अब हर घर में गैस सिलेंडर भी है, पर उसके बावजूद भी देखा गया है कि कुछ जगह लोग चोरी छिपे चूल्हा जला लेते हैं, तो वो सर्दियों के मौसम में उसकी संख्या ज़्यादा हो जाती है, तो वो धुआं भी लोगों के लिए बहुत घातक है। या डेफिनेटली हमारे कंट्रीज़ में ये बहुत बड़ा कारण रहा है कि स्मोकिंग या बीड़ी सिगरेट के अलावा जो सांस की दिक्कत है, देखो अगर वेस्टर्न कंट्री की बात करें तो वहाँ पे इस टाइप के रोगी ना के बराबर हैं। हमारे यहाँ इस टाइप के रोगी जो सांस की दिक्कत, एक तो जो बीड़ी सिगरेट के कारण होता है, एक जो है नॉन स्मोकिंग के कारण, नॉन सिगरेट स्मोक के कारण होता है, ठीक है। उसमें खासकर जो सबसे बड़ा वर्ग है वो इसका है, जो हम चूल्हा जलाते हैं, और चूल्हा जलाने के बाद हमें तो वेंटिलेशन है बेसिकली, वो बहुत प्रॉपर नहीं होता है, वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं है, चूल्हा जला रहे हो तो सांस की जो लक्षण है या सांस की जो दिक्कत है वो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। डेफिनेटली जो उज्ज्वला योजना चली है, इसमें अगले 8-10 सालों में हम ये पता चलेगा कि इस रोग में काफ़ी कमी आने वाली है डेफिनेटली, ठीक है। पर फिर भी मेरी गुजारिश है, खासकर जो पहाड़ों में रहते हैं और जहाँ पे डेफिनेटली लोग अभी भी मानते हैं कि नहीं दरवाज़ा बंद रखना है, चूल्हा जलाना है, तो उनसे एक खास गुजारिश है कि देखो अगर आप जला भी रहे हो तो अपना वेंटिलेशन प्रॉपर रहे एटलीस्ट, ठीक है, और गुरेज कर पाओ तो ज़्यादा बेहतर, खासकर आपके स्वास्थ्य के लिए ही बेहतर, आपके स्वास्थ्य के लिए। और जो खासकर जो सांस के रोगी हैं उनमें तो ये लक्षण और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और सबसे बड़ा कारण है रिस्क फैक्टर हमारे यहाँ कि जो हम जो हैं जो बायोमास फ्यूल्स जो कहते हैं उसका जो यूज करते हैं, बिल्कुल। बीड़ी और सिगरेट पीने वाले लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे यहाँ से कि क्यों छोड़ें? और सबसे बड़ा कारण भी वही है इस वक्त भारत में, यूँ कहें जो सबसे ज़्यादा दमे के रोगी हैं। बिल्कुल, देखो बीड़ी सिगरेट के धुएं से नहीं ये सिंपल जो है सांस की दिक्कत ही नहीं होती, बल्कि अदर टाइप्स की दिक्कत भी हो जाती है। आपको पता है कि डिफरेंट टाइप के ओरल कैंसर हो गए
इसोफेजियल पेट का कैंसर हो गया, ठीक है। और छाती का कैंसर तो सबसे बड़ा 90% कारण जो है तुम्हारा छाती का जो कैंसर है वो बीड़ी सिगरेट ही है। तो मेरी यही सलाह है कि खासकर जो ऑलरेडी जो हैं बीड़ी सिगरेट पी रहे हैं वो बीड़ी सिगरेट बिल्कुल छोड़ दें, ठीक है। उनका जो सांस की जो तुम्हारी जो कैपेसिटी है वो धीरे धीरे अगर छोड़ दोगे तो कैपेसिटी अपने आप अपनी जो नॉर्मल कंडीशन में वो कुछ सालों बाद नॉर्मल आ जाती है। अगर आपको सांस की दिक्कत है भी तो बीड़ी सिगरेट आपको छोड़ने से जो वो सांस की दिक्कत में जो दवाइयाँ आप ले रहे हो उसमें काफ़ी कुछ कटौती हो सकती है। हो सकता है आपकी दवाइयाँ भी छूट जाएं। आर्थिकी भी मजबूत होगी, स्वास्थ्य भी मजबूत होगा। और साथ ही साथ स्मोक को लेकर जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने बताया कि छोटी छोटी बातें हैं ये जिसका आपको ध्यान रखना है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़े डॉक्टर साहब। और स्मोक जो है वो बहुत घातक चीज़ भी है। आपके जीवन को आप कैसे यूँ कहीं सुरक्षित इससे रख सकते हैं, डॉक्टर साहब ने बताया। कुछ चीज़ों से गुरेज करना होगा, इवनिंग और मॉर्निंग वॉक से भी थोड़ा सा गुरेज कीजिए और इस समय को थोड़ा और आगे बढ़ा दीजिए। धूप निकलने पर ही आप वॉक पे जाएं तो ज़्यादा बेहतर है और अपने स्वास्थ्य का आप ख्याल रखें। अगर इस कार्यक्रम से जुड़े आपके कोई सुझाव हैं तो आप ddhellodoctor@gmail.com पर हमसे साझा कर सकते हैं। हम अगले कार्यक्रम में आपके उन सुझावों को जरूर लेंगे। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।